हेलो गाइस, तो देख सकते हैं मेरे पास ये है एक्सिस 125 और इसमें आपको एक आवाज़ सुनाने वाला हूँ। आप आवाज़ ध्यान से सुनिएगा। चाबी ऑन करते पहले अपन। कभी भी अगर आपकी गाड़ी पे ऐसी आवाज़ आए तो समझ जाना आपकी गाड़ी का अडॉप्टर जाने वाला है, ये चला गया है। तो आप उसको टाइम रहते चेंज करवा लीजिएगा अडॉप्टर को, वरना आवाज़ आपकी गाड़ी कहीं रुक भी सकती है, आवाज़ बढ़ती जाएगी। देखिए कितनी बुरी आवाज़ आ रही है।